मंदिर में जाते ही घंटी क्यों बजाते हैं? ये सिर्फ परंपरा नहीं है, इसके पीछे एक गहरा रहस्य है। सनातन धर्म कहता है, घंटी की आवाज से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और मन पूरी तरह वर्तमान में आ जाता है। वैज्ञानिक रूप से इसकी ध्वनि आपके दिमाग को शांत करती है। इसीलिए भगवान के सामने जाने से पहले घंटी बजाई जाती है, ताकि आपका ध्यान सिर्फ भगवान पर रहे। अगर आप भी मंदिर में घंटी बजाते हो तो जय श्री राम लिखें।